हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे केजन गोट फार्म पे। आज मैं आपको लाइव स्टॉक 200 पीस दिखा रहा हूँ। किसी भी भाई को कटिंग का माल चाहिए होलसेलर में तो इन भैया से कांटेक्ट करें। अभी ये देख सकते हो पूरे फिटिंग माल है। 20 से 40 किलो का बकरा है। ये माल अपना चेन्नई के लिए लोड होएगा आज शाम को। और भैया से भी मैं मुलाकात कराऊँगा आपकी। और मिनिमम 50 बकरे से ऊपर वाले कॉन्टेक्ट करें, क्योंकि पहुँचाने की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं रहती है। एक दो का कॉल ना करें, कम से कम 50 बकरे वाले कॉन्टेक्ट करें। देख सकते हो पूरा 200 पीस अवेलेबल है। अधिकतर माल इसमें 50% माल फार्मिंग जा रहा है और कटिंग का भी पूरा मिक्स में है। तो मैं भैया से मिलाता हूँ। नमस्ते भैया। नमस्कार सर। तो अभी अपने पास क्या स्टॉक है? ये 200 पीस का माल अपने पास स्टॉक है। ये मेरा यहाँ से लोड होकर चेन्नई जाने वाला है। और ये जो कस्टमर है जो अगले हफ्ते मेरे पास आया था, मेरे से मीटिंग करी थी और मीटिंग करके वापस चला गया था कि भाई ये कैसा आदमी है। तो हमारा फार्म विजिट कर लिया, फिर वापस आया और वहाँ जाके मेरे को 3 लाख रुपये ये एडवांस टोकन डाला। उसके बाद में ये सारा कलेक्शन करा। 5 लाख रुपये अभी मेरे को आज डाला। पूरा कलेक्शन होने के बाद में टोटल मिला के अपने पास 8 लाख रुपए आएंगे। और ये जो माल है अपना 200 पीस ये अपन ने पट्टी के हिसाब से दिया है। ये 7,500 की पट्टी के हिसाब से अपन ने माल दिया। अगर ऐसा माल किसी भी भाई को चाहिए तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं और सारा माल दिखा सकता है। बिल्कुल एकदम लाजवाब माल है। और कहीं पे भी ऐसा माल चाहिए तो आप हमारे से भी संपर्क कर सकते हैं। मेरे स्क्रीन पे दो नंबर से भी आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं एडवांस तो लेता नहीं हूँ। पहले मेरे फार्म पर आइए, फार्म विजिट करिए, माल देखे, माल की क्वालिटी देखे, फार्म के सही ओनर से मिले, उसके बाद में भी आप एडवांस टोकन करा सकते हैं। और बच्चे दिखा सकते हैं, पूरे लाजवाब बच्चे, सारा घट माल है। मतलब डबल हड्डी के अंदर ये सारा माल है। और बच्चे पूरे जंगल का परचेस माल है, पूरा का पूरा। ये माल है पूरा, मैंने जंगल का कनेक्शन है। और देख सकते हैं माल पूरा। तो जो भी भाई लेना चाहते हो तो इस भैया से कांटेक्ट करें। इनका नंबर इस सीट में मिल जाएगा। और किलो से चाहिए, पट्टी से चाहिए तो सबसे वेस्ट है। पट्टी से माल लो। ये पूरा माल पट्टी से दिया है इस भैया ने। वो कस्टमर आया था 5 दिन पहले, फैजल भाई, उसी के जा रहा है ना माल? हाँ जी, फैजल भाई के जा रहा है। जी जी जी। पहले आके अपना फार्म विजिट करा था, फिर उन्होंने 3 लाख। हाँ, उन्होंने मैं वीडियो बनाया था आपका। वो तो बोला था मैं बहुत फार्म पे घुमा था, कोई किलो का रेट दे रहा है, कोई पट्टी का दे रहा है, तो उसमें क्या अंतर है? 210-200 रुपये किलो से कैसे माल दे रहे हैं? 220 210 के अंदर वो ट्रांसपोर्ट फ्री। हाँ, ये हाँ, सब चूतिया बनाने का काम चलता है यहाँ हमारा अजमेर का आसपास में जितने भी है लोग बाग, जो काफ़ी लोगों को उल्लू बनाता है कि भाई मेरे से 100 पीस लोगों तो ट्रांसपोर्ट फ्री है, या 50 बकरी लोगे तो 2 बकरी फ्री है। फ्री में कोई कुछ नहीं मिलता। बकरी नहीं, बकरा नहीं, कचरा मिलता है, माल नहीं, धोखा मिलता है कस्टमर को। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप चाहे चेन्नई से, मदुरई से, कर्नाटक, आंध्रा, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, चेन्नई, कहीं से भी आप 100/Z इंडिया के अंदर, लेकिन किसी को कोई फ्री में कुछ भी नहीं देता, नहीं कोई ट्रांसपोर्ट देता है। सब सिर्फ पागल बनाने की, फ्रॉड करने की वो जो है उनकी चाल। तो आप बिल्कुल सावधान रहिए, ऐसी चालों में ना फंसे। आप सही फार्म को ओनर से मिले, सही माल की क्वालिटी देके। और ये पूरा जो अपन ने जो जंगल का माल है पूरा परचेस कर रखा है। ये माल मतलब अगला कस्टमर अपने घर पे ले जाके भी आप कम से कम इसको 2 हफ्ता 1 महीना पर रख सकते हैं, क्योंकि ये माल बिल्कुल साफ़ सुथरा दिखा सकते हैं। पूरा लाइफ चल रहा है अभी। और वो फैजल भाई आया था, वो खुद ही बोला था कि कस्टमरों की गलती रहती है, फार्म वालों की कुछ गलती नहीं है, क्योंकि कस्टमर रेट देगा तो उसको माल अच्छा मिलेगा। और वो कस्टमर क्या सोचता है कि उधर सस्ता मिल रहा है। फार्म वाले की गलती क्यों रहेगी भाई? हाँ, जब वही तो है ना। 210 220 की रेट, 200 रुपये केजी की रेट, आप खुद समझोगा। अगर चिकन बॉयलर मिलता नहीं मार्केट के अंदर तो मटन कहाँ से मिलेगा? मटन की रेट है 600 रुपये केजी। तो आप फार्म वालों को ऐसे रेट में, गिरी हुई रेट में लोगे तो आपको धोखा ही मिलेगा। आप सही अपनी ईमानदारी की जो रेट होती है हमारे, तो देखो भाई, हम तो सिर्फ 300 रुपये पर पीस के ऊपर मिल जाओ, 500 रुपये मिल जाओ, हमारे लिए बहुत है। अब ये फैजल भाई को माल दिया था, कैसे दिया था आपने? पट्टी से, किलो से? ये फैजल भाई को पट्टी से दिया, 7,500 की पट्टी से माल दिया। माल दिखा सकता आप पूरा। इनका बॉडी वेट के बारे में बात करें तो उसका तो रेगुलर गाड़ी लोड होता है ना? हाँ बिल्कुल, हर हफ्ता उनका मेरा माल जाता है। हाँ, जब भी तो वो बोला था भाई। 1 नंबर माल जाता है। और माल उसको देखने की जरूरत नहीं है, मैं मेरे हिसाब से कलेक्शन करके देता हूँ। और सारा माल दिखा सकते हैं आप। पूरा फिटिंग बच्चा है ये पूरे के पूरे, और पूरा जंगल से कलेक्शन करके तो एक बार आप बकरे तो दिखाओ। बिल्कुल, देखो ना भाई, ये देखो बकरा, देखो ये वाला, ये बकरा देखो। ये बकरा है अजमेरी का बकरा है ये। जी जी जी। और इनके बॉडी वेट के बारे में अपन बात करें तो लमसम इनका बॉडी वेट आ जाएगा 27-28 केजी इस बकरे का। ये बकरा दिखाओ ना, कोटा टाइप में दिख रहा है। कोटा टाइप का है, देसी बच्चा है हमारा। ये भी पलाई के लिए अच्छा रहेगा। पलाई के लिए भी ले सकते हैं और कटिंग के लिए भी ले सकते हैं। इसके बॉडी वेट का अपन बात करें तो इसका है 21 केजी इनका बॉडी वेट आएगा इस बच्चे का। और मैं आपको देखिए हर बच्चा दिखाऊं। जो भी भाई लेना चाहता है तो देख सकते हो, पूरा फिटिंग माल है इनके पास। ये देख सकते हैं, ये गट माल है पूरा। ये अजमेरा पैटर्न का बच्चा है ये। इसका बॉडी वेट क्या है? इसका बॉडी वेट आएगा लमसम 19 केजी का लमसम। अच्छा अच्छा।
तो एक बार आपका एड्रेस बता दो और एक बार किलो की रेट भी बता दो, पट्टी की रेट बता दो। देखो तो कस्टमरों को माल लेने में आसानी रहे। मेरा एड्रेस के बारे में अपन बात करें तो मेरा एड्रेस है रेलवे स्टेशन से 15 किलोमीटर की दूरी पर बाड़ी घाटी सिक्कर रोड के ऊपर ये अपना फार्म लोकेटेड है। और ये पट्टी से तो जैसे ये ऐसा माल चाहिए तो 7,500 की पट्टी में अपन दे देंगे। क्या वजन दे दोगे? लमसम 20 kg से 25 kg। अच्छा अच्छा। बॉडी वेट। और अपना किलो से भी काम होता है क्या? हाँ किलो से करते हैं, बट अपने को अपनी रेट देते हैं जब करते हैं। बाकी अपन किलो वाला काम करते नहीं है, कम से कम पट्टी से भी करते हैं, लेकिन किलो की रेट भी अपने को अच्छी रेट मिला। अगर 500 रुपये पर पीस के ऊपर हमारे को मजदूरी मिल जाती तो हम दे देते केजी के भाव पे। सही है सही है। और बाकी 210, 220 ट्रांसपोर्ट फ्री, ये फ्री वो फ्री, वो वाला काम हम नहीं करते हैं। तो देख सकते हो किसी भी भाई को माल चाहिए ऐसा तो इन भैया से कांटेक्ट करें। और जो भाई चैलेंज पे नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, लाइक कर ले। जब भी वीडियो अपलोड होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो एक बार इन भैया से पूरा एड्रेस पूछ लेते हैं, कहाँ इनका फार्म है और कहाँ लोकेटेड है। और अभी मैं बताऊंगा भाई कि अभी मेरे पास में एक मेरी यहाँ की हमारी लोकल पार्टी है जयपुर की, जिन्होंने मेरे को 3,000 बकरों का कॉन्ट्रैक्ट दिया, एग्रीमेंट हुआ मेरा। अच्छा, वो परसों आके गई थी गोवा वाली पार्टी? हाँ जी। अच्छा तो अच्छा उनके मेरा माल जाएगा 3,000 बकरों का, मतलब मेरे को कॉन्ट्रैक्ट मिला, एग्रीमेंट हो चुका है जी। इस लोड के बाद में मैं उनका माल इकट्ठा करना स्टार्ट करूँगा। और वो है माल जो एक्सपोर्ट वाला माल है, वो यहाँ से लोड होकर वो जाने वाला है मेरा दुबई। अच्छा अच्छा। तो ऐसा माल अगर किसी भी बड़ी मात्रा में चाहिए तो एग्रीमेंट के साथ काम करेंगे भाई। अपने पास फ्रॉड वाला बिल्कुल भी काम नहीं है, बिल्कुल जो कस्टमर जैसी रेट देता है वैसा माल दे देते हैं अपन। और बच्चे दिखा सकते हैं पूरा का पूरा। और फार्म का व्यू के बारे में बात करें तो फार्म भी लोग कहते हैं कि सबसे बड़ा फार्म, सबसे बड़ा फार्म, देखो फार्म इसको बोलते हैं। फार्म दिखाइए आप दर्शकों को। सबसे बड़ा फार्म आप ही का है, क्योंकि लोगों का फार्म है वो सब किराए पे चलाते हैं, चद्दर तान के बैठे हुए हैं, कुछ नहीं पड़ा। आपको माल अच्छा लेना है तो इन्हीं के भैया के पास ही आओ। सस्ते रेट के चक्कर में फंसोगे तो आप नुकसान में जाओगे, एक बार काम कर पाओगे। और माल लेना है तो इन भैया से लो होलसेल रेट में। मिनिमम 50 बकरे से ऊपर वाले कांटेक्ट करें। हाँ, केरला, तमिलनाडु, चेन्नई, आसाम, कहीं से भी वीडियो देख रहा है तो आप सतर्क हो जाओ। किलो से नहीं माल लो। आपको जुनून फार्म पे आना है तो पट्टी से माल लो। बिल्कुल। और भाई मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा कि जैसे हमारे फार्म पर ये 200 पीस है, कस्टमर वहाँ चेन्नई के अंदर बैठा है, ये माल मेरे खुद के आदमी जाएंगे वहाँ पे छोड़ने के लिए। और इसमें जैसे रास्ते के अंदर, ट्रेवल्स के अंदर लूला, लंगड़ा, डैमेज, मतलब ऐसा कुछ भी हो जाता वो माल मेरा रहेगा, कस्टमर का नहीं रहेगा। जी जी जी। अपन वापस उनको रिफंड करेंगे फंड जो उन्होंने देता है पैसे, वो हम वापस देंगे। अगर किसी की डेट हो जाती है, लूला लंगड़ा हो जाता है, डैमेज हो जाता है, मतलब डैमेज तो चलता है लेकिन किसी की डेट हो जाती है तो उसका पेमेंट अपन वापस रिटर्न करेंगे उनको। आपका एड्रेस बता दो एक बार पूरा। जी एक बार मेरा एड्रेस मैं फिर से और बताना चाहूँगा कि मेरा एड्रेस है रेलवे स्टेशन से 15 किलोमीटर की दूरी पर जनाना हॉस्पिटल। नहीं जाना आपको, सीधा आपको सिक्कर रोड पर आना है, क्योंकि यहाँ पे मेरा फार्म लोकेटेड है। और बंदा अगर कोई आना चाहे तो आप रेलवे स्टेशन आके भी मेरे को कॉल कर सकते हैं, आप रोडवेज बस स्टेशन उतर के भी मेरे को कॉल कर सकते हैं, आप जयपुर एयरपोर्ट उतर के भी मेरे को कॉल कर सकते हैं। मेरे पास गाड़ी है लाने ले जाने की, खाने पीने की सारी व्यवस्था है। अभी अपन ने होटल भी अपना ही है, जहाँ कस्टमर अधिकतर रूम के लिए इधर उधर भटकते हैं, जो होटल भी अपना खुद का पर्सनल होटल है। आप जितने चाहो जितने दिन आपकी मर्जी से रह सकते हो, खा सकते हो, पी सकते हो, रहने खाने पीने की सारी सुविधा है, कहने का मतलब। जी जी। और कोई बंदा आपको 100 पीस का ऑर्डर दे रहा है तो कितने घंटे में आप कलेक्शन कर दोगे? एक दिन के अंदर 100 पीस। अगर सुबह मॉर्निंग में अपना ऑर्डर हो जाता तो शाम तक अपन 100 पीस की गाड़ी लोड करा के निकाल सकते हैं। जी जी जी। और 100 पीस तो मेरे फार्म पर 24 घंटा वैसे ही रखते ही हैं हम खुद। हाँ, वो तो आके पसंद करे, वजन का है, उसके बाद आप कर सकते और प्रेग्नेंट बकरियों के बारे में बात करें तो अपन प्रेग्नेंट बकरी भी रखते हैं पूरी की पूरी। कस्टमर जितने भी इंडिया के अंदर बड़े बड़े फार्म है, मैं क्या बोलूँ, बड़े बड़े फार्मों से कांटेक्ट कर लेना। रतन भाई की बकरी हर जगह मिलेगी आपको, ऑल इंडिया के अंदर। सोजत हो गई, जहाँ मेरे पुराने कस्टमर बहुत सारे हैं, जैसे भोपाल में है, यूपी में है, तो अभी ये 2026 कुर्बानी आ रही है, इसका क्या माहौल है, क्या रेट चल रही है अभी कुर्बानी की? देखो रेट के बारे में अपन बात करें तो अपन ज़्यादातर पट्टी से काम करते हैं कुर्बानी के अंदर। और जैसे कोई वेट से भी लेना चाहे तो दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अपने पास में अभी आज की तारीख में 500 बकरे कुर्बानी वाला माल अपने पास में खड़ा है। तो वो पार्टी का स्टॉक हो रहा है या आप खुद घर के लिए? नहीं, वो जगह जगह हमारा माल लेके हमने खरीद रखा है। जैसे पार्टी आएगी वैसे अपन, जैसे एवरेज वजन पट्टी मांगेंगे, जैसे कोई मांगे 40 से 45, 50, 60 kg वाला पट्टी मांगे तो उनको भी माल देंगे। कोई कस्टमर आता है कि बोले 60 से 100 किलो की पट्टी चाहिए तो वो भी अपन पास है। अगर कोई कस्टमर बोलता है कि नहीं, जैसे मेरे दिल्ली के करीब दिल्ली और महाराष्ट्र के फिक्स परमानेंट कस्टमर है, उनको कुंटल प्लस चाहिए तो उनके लिए भी अपन ने लोड कर रखा है बिल्कुल एकदम। मतलब कुर्बानी की बात करें तो अपन कुर्बानी में जैसा वजन चाहिए, एवरेज वजन जैसी चाहिए वैसी पट्टी अपने पास हमेशा रेडी के अंदर रहती है। ओके, तो जो भी भाई इनके चैलेंज पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर ले। अब अपन वीडियो को एंड करते हैं, बहुत लंबा हो गया। सभी भाइयों को थैंक्स फॉर वॉचिंग। नमस्कार दोस्तों।